हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताऊंगी, अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो उसके लिए आसान सा उपाय। इसके लिए आपको एक सिरप तैयार करना है जो कि 1 डेढ़ घंटे के बाद 1 चम्मच लेना है। आइए देखते हैं उसे बनाना कैसे है। उसके लिए आपको 3 चम्मच चॉप्ड या फिर क्रश की हुई जिंजर चाहिए और 1 चम्मच ड्राई पेपरमिंट यानी कि आपको चाहिए पुदीने का पाउडर या फिर पुदीने के पत्ते ले सकते हैं, सूखे भी ले सकते हैं, गीले भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको चाहिए 4 कप पानी और 1 कप हनी चाहिए। आपको पानी को फ्लेम पर रखना है। उसके बाद इसके अंदर जो जिंजर है वो ऐड कर देनी है। जब वो 1 या 2 मिनट के लिए बॉईल हो जाए पानी, उसके बाद जिंजर ऐड करेंगे। फिर सारा जिंजर में से रस जो था वो पानी में चला गया है। उसके बाद इसके अंदर पुदीने को ऐड कर देंगे। पुदीना डालने के बाद 1 या 1.5 मिनट के बाद अब पुदीने का सारा रस भी पानी के अंदर चला गया है, तो फ्लेम को बंद कर दें और पैन को फ्लेम से नीचे उतार लें। अब इसे थोड़ा ठंडा होने दें। नॉर्मल सा मतलब गुनगुना रहने के बाद इसके अंदर हनी ऐड कर दें और एक स्पून से हिला दें ताकि हनी है वो बीच में डिज़ोल्व हो जाए। उसके बाद ये एक आपका सिरप तैयार हो चुका है। इसे आप फ्रिज के अंदर 3 वीक तक रख सकते हैं और ये आपको 1 या 1.5 घंटे के बाद एक एक चम्मच लेते रहना है। और जो रात को सूखी खांसी स्टार्ट हो जाती है, कभी ऐसे समय हो जाती है जहां हमको थोड़ी शर्मिंदगी महसूस करनी पड़ती है, तो आप ये सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। इसके अलावा आप स्टीम लेंगे तो बेटर इफेक्ट्स पड़ेंगे। इसके अलावा आप एक और काम कर सकते हैं कि आप 2 चम्मच ड्राई लुकी राइस आता है जिसे मुलट्ठी बोलते हैं, उसे ले सकते हैं और 1 गिलास फ्रेश वाटर ले सकते हैं। इस फ्रेश वाटर को आप फ्लेम पर रखें और ये जो मुलट्ठी है ये इसके अंदर डालें। 3 से 4 मिनट बॉईल करें। जब मुलट्ठी का सारा रस पानी में चला जाएगा तो आप 1 कप मतलब आपको ड्रिंक तैयार हो जाएगा। तो इस ड्रिंक को आपने आधा कप सुबह पी लेना है खाली पेट। आधा कप खाली पेट ये नहीं है कि आपने सुबह मॉर्निंग में पीना है, कभी भी खाली पेट पी सकते हैं जब आपने खाना खाए को आधा पौना घंटा हो जाए। तो शाम को ये आधा कप बचा हुआ शाम को ले लें। ऐसा करने से भी जो सूखी खांसी है वो दूर हो जाती है। मुलट्ठी को नॉर्मली चूसने से, मुलट्ठी की एक छड़ी टाइप आती है, शॉप से मिलती है, तो वो चूसने से भी आपको आराम मिल सकता है। इसके बाद आप अगर दिन में 3 4 बार 1 1 चम्मच शहद लेते हैं तो इससे बहुत बढ़िया आराम मिलता है, क्योंकि सूखी खांसी का मतलब है हमारा गला सूख जाता है। हमारा जो गले में अजीब सी खरखराहट होने लगती है, यानी कि उसकी जो मॉइस्चराइज है गले का वो ख़त्म हो जाता है। तो जो हनी है वो गले को स्मूथ बनाता है। इसीलिए हनी तो बहुत परफेक्ट है, चाहे आप कोई भी रेमेडी यूज़ करें, लेकिन हनी को तो ज़रूर यूज़ करें। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आपको आधा जो अनियन लेना है उसका जूस निकाल लेना है। उसके बाद इसके अंदर 1 चम्मच हनी ऐड कर देना है। इसको दिन में 2 बार आप अपनी फिंगर से इस जो मिक्सचर तैयार हुआ है इसको अपनी फिंगर से लें, खाएं और जो खांसी है, सूखी खांसी है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि जो अनियन है वो एंटीऑक्सीडेंट है और हनी है वो गले को स्मूथ बनाता है। इसीलिए ये परफेक्ट चीज़ें आपके सामने आई हैं। इसके अलावा आप गार्लिक का भी यूज़ कर सकते हैं। गार्लिक में आप 2 या 3 जो क्लोव्स आते हैं, ये गार्लिक के बुड्स आते हैं, ये आप ले लें और इसे पानी में बॉईल कर लें। पानी आपने 1 कप पानी लेना है और ये जो बुड्स लेने हैं ये आपने 3 से 4 लेने हैं। इन्हें बॉईल कर लें 4 से 5 मिनट। इसके अंदर 1 चम्मच हनी ऐड कर देंगे और इसके बाद आप इसे लेते रहें थोड़ा थोड़ा, यानी कि 1 1 चम्मच की क्वांटिटी में आप इसे लेने से आपकी जो गले की खांसी है, जो भी सूखापन है वो दूर हो जाएगा और गला स्मूथ हो जाएगा।
ये थी गले की खराश के लिए और सूखी खांसी के लिए इलाज। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, ये इलाज आपको कैसा लगा, प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे लोगो पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।